رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدني علما. الحمد لله هم سورة السجدة کی 25 آیتیں ہیں, اس کا ترجمہ اور مختصر سی تفسیر پڑھ چکے ہیں. انشاءاللہ آگے ابھی 26 آیت نمبر 26 سے پڑھیں گے. پچھلی آیت کا ایک مرتبہ پریویس ایک آیت لیتے ہوئے آگے بڑھیں گے. اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. یعنی یہاں پر اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے جو یہ لوگ اختلاف کرتے تھے نا کہ قیامت ہوگی کہ نہیں ہوگی, ہم مرنے کے بعد پھر زندہ کیسے ہوں گے, تو اللہ تعالیٰ یہاں پر ان کی وہ اختلاف کے بارے میں بتا رہا ہے کہ اِنَّ رَبَّكَ هُوَ يَفْصِلُ بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. یعنی آپ کا رب, بے شک آپ کا پروردگار, یا پھر آپ کا رب, آپ کا رب, آپ کا پروردگار قیامت کے دن یقیناً ان لوگوں میں ان باتوں کا فیصلہ کر دے گا جن میں وہ اختلاف کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آیت اور اس کا ترجمہ ہم اور تفسیر مختصر سی شیخ کی دیکھ چکے ہیں. اب آگے آیت نمبر 26 دیکھیے. اولم يهدي لهم كم اهلكنا من قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم ان في ذلك لآيات افلا يسمعون. اوا کیا, او اوا کا معنی کیا, لم نہیں, يهدي ہدایت یا پھر نہ ہوئی ہدایت, لهم ان کے لیے, کم اہلکنا, کم کا معنی ہوتا ہے کتنی, اہلکنا ہلاک کیے, من سے, قبلہم ان سے پہلے, ان سے قبل, من کا معنی ہوتا ہے سے, قرونی امتیں, قرون امتیں, یمشون وہ چلتے ہیں, فی میں, مساکینہم ان کے گھروں, یعنی ان کے گھروں سے چلتے ہیں, ان بے شک, فی ذالکا اس میں, ذالکا یہ یا پھر اس, فی میں, لآیات نشانیاں ہیں, تحقیق نشانیاں ہیں, افلا یسمعون تو کیا وہ سنتے نہیں, آ کا معنی کیا, فا پس, لا نہیں, یسمعون سنتے نہیں. ہاں تو اس کا معنوی ترجمہ دیکھیں, کیا انہیں اس بات سے کچھ رہنمائی نہیں ملتی یا پھر کچھ ہدایت نہیں ملی یا پھر نہیں ملتی کہ ان سے بیشتر ہم نے کئی ایسی امتوں کو, کئی ایسی قوموں کو ہلاک کر دیا ہے یا پھر کا ہلاک کر چکے ہیں, جن کی رہائشی مقامات پر, جن کے رہنے کی جگہوں پر, جن کے گھروں کے پاس سے یہ لوگ چلتے پھرتے ہیں یا پھر چل پھر رہے ہیں, دو معنی آئیں گے, ٹھیک ہے, چل پھر رہے ہیں, اس میں بھی بہت سی نشانیاں ہیں, ان فی ذلک لآیات, اس میں بھی بہت سی نشانیاں ہیں, کیا یہ سنتے نہیں. یعنی قوم عاد, قوم ثمود اور قوم شعیب, مفسر لکھتے ہیں کہ قوم عاد, قوم ثمود, قوم ثمود اور قوم شعیب عرب سے ہی تعلق رکھنے والی امتیں تھیں, عرب سے یعنی عرب سے ہی تعلق رکھنے والی قومیں تھیں, یہ سب تباہ ہوئی اور اہل عرب ان کے کھنڈرات اپنی آنکھوں سے دیکھتے بھی تھے, ان کے جو کھنڈرات تھے یہ وہ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھتے بھی تھے, اور ان اقوام کے حالات زندگی اپنے بزرگوں سے سنتے بھی تھے کہ وہ لوگ اس طرح کیے تو ان کے ساتھ اللہ نے اس طرح کیا, پھر بھی ان سے کوئی سبق حاصل نہیں کرتے تھے. تو اللہ رب العزت یہاں پر وہی کہہ رہا ہے ان لوگوں سے. پھر آگے دیکھیں آیت نمبر 27. اولم یرو ان نسوق الماء الى الارض الجرز فنخرج به ضرعا تاكل منه انعامهم وانفسهم افلا يبصرون. او كما نكيا اوا كما نبكيا, لم يروا انہوں نے دیکھا نہیں یا پھر وہ دیکھتے نہیں, ان کہ ہم نسوخ چلاتے ہیں, نسوخ چلاتے الماء پانی, یا پھر نسوخ کا معنی ہوتا ہے پلانا بھی, الى طرف الارض زمین کی طرف,
जो रोजी खुश्क हो जाए, खुश्क जो रोज कमाना होता है, खुश्क खुश्क। फनु खरीजो फिर हम निकालते हैं भी उससे जरान खेती, फिर हम निकालते हैं उससे खेती। तकुलु खाते हैं मिनहु उससे अनामुहुम उनके जानवर, उनके चौपाए या फिर उनके मवेशी। वह अनफुसुहुम और वो खुद अपने आप को, यानी वो खुद भी खाते हैं। अफला युबसिरून तो क्या वो देखते नहीं। ठीक है, इसका मानवी तर्जुमा देखे, क्या उन्होंने देखा नहीं कि हम पानी को जमीन की तरफ बहा लाते हैं जिससे हम खेती पैदा करते हैं, जिससे हम खेती पैदा करते हैं तो उससे उनके चौपाए भी खाते हैं और वो खुद भी खाते हैं, फिर क्या ये गौर नहीं करते। अफला युबसिरून तो क्या वो देखते नहीं या फिर गौर नहीं करते, यानी बारिश का रेला या नहरों का पानी जब जमीन को सैराब करता है तो बेआब वकया और जमीन भी लहलहाने लगती है, उस पर बहार आ जाती है जिससे हर किस्म के जानदारों को रिस्क मुहैया होता है। यही सूरत वही इलाही की बारिश की भी होती है। अरब जिसमें तौहीद की आवाज निकालना भी अपने लिए मसाइब को दावत देने के मुतरादिफ, और लोगों के दिल हक की दावत को कबूल करने के सिलसिले में बिल्कुल भी मुर्दा हो चुके हैं। अगर बारिश का रेला जमीन को लहलहाते खेत में तब्दील कर सकता है तो ये भी मुमकिन है कि ये वही की बारिश से तौहीद की आवाज से लहलहाने लगे मुर्दा लोगों में भी जिंदा जिंदगी आ सकती है। ठीक है, लोग समझने सोचने लग जाएं तो ये हो सकता है, और अल्लाह ताला इस्लाम को इतना फरोग बख्शे कि देखने वाले दंग रह जाएं, फिर इस्लाम की बरकात से सिर्फ इंसान ही नहीं अल्लाह की सारी मखलूक मुस्तफीज होने लगेगी इंशाअल्लाह। तो ये मुफसिर का कहना है कि ये मतलब इन्होंने पानी से जो बारिश को खेती मिलती है उसकी मिसाल तौहीद से इंसान को दी है। ठीक है, पानी और खेती की मिसाल तौहीद और इंसान से दी। जब इंसान में तौहीद आ जाए, तौहीद की यानी जो मिठास है वो पा ले तो वो भी लहलहाता खेत बन सकता है जिसके दिल लहलहाने लगेंगे अल्लाह की याद से। तो मुफस्सिर ने यहाँ पर बहुत ही बेहतरीन मिसाल दी है। ठीक है, وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْفَتْحُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ, नेस कहते हैं कि अगर तुम सच्चे हो तो ये फैसला कब होगा। वह और यकुलूना कहते हैं मता कब हाज़ल फतहु, ये फैसला फैसला फतहु यानी कामयाबी या फिर फैसला दोनों भी कह सकते हैं। इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो तो ये फैसला कब होने वाला है। कुल यौम अल-फतह, कुल आगे की आयत में देखिए, कुल यौम अल-फतह ला यौफा अल्लज़ीना कफरू ईमानुहुम वला हुम युनज़रून। कुल फरमा दीजिए, कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यौम अल-फतह फैसले के दिन ला यौफाऊ नफा ना देगा, लाया फाओ नफा नहीं देगा, फैसले का दिन नफा नहीं देगा। अल्लज़ीना कफरू जिन्होंने कुफ्र किया, उनको यानी काफिरों को, ईमानुहुम उनका ईमान, वाला और ना हुम वो यूं जरून मोहलत दिए जाएंगे। आप उनसे कहिए, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे रहा था ना कि आप उनसे कहिए कि जब फैसले का दिन होगा
जिन लोगों ने कुफ्र किया है उन्हें फैसले के दिन ईमान लाना कुछ फायदा ना देगा। जिन लोगों ने कुफ्र किया उस दिन उनका ईमान जो होगा, ईमान उनका ईमान कुछ फायदा ना देगा, ना ही उन्हें कुछ मोहलत दी जाएगी। यानी काफिरों का हमेशा ये सवाल होता है कि ये जो हम पर अजाब का वादा दिया जाता है, हमको अजाब का वादा वादा जो दिया जाता है, या ईमान लाने वालों के लिए मदद और फतह नसरत की जो खुशखबरियां सुनाई जाती हैं, तो ऐसे वादे का कोई मुय्यन वक्त बतला दिया जाए। उन्होंने यहाँ पर कुल मतलब यहाँ पर पिछले आयत में जो उन्होंने कहा वह कुलुना मतहदल फतह इनको तुम सौदेखीन, तो यहाँ पर उन लोगों ने सवाल किया कि वो वादे का दिन होगा। तो ऐसे वादे का कोई मुयन वक्त बतला दीजिए, उन लोगों ने कहा। और ये मुयन वक्त बतला देना ही हिकमत इलाही के खिलाफ होता है। हाँ, अल्लाह ताला के हकमत के खिलाफ है ये चीज। लिहाजा ऐसे सवाल के जवाब में कुफार की तवज्जो उसके दूसरे पहलू की तरफ मबसूल कराई जाती है, जिन पर अमल की बुनियाद उठती हो, और यही कुरान का हकीकी मकसद होता है। यहाँ भी इस सवाल का जवाब इसी अंदाज में दिया गया है कि तुम उसी मोहलत को गनीमत समझो जो इस वक्त तुम्हें हासिल है। क्योंकि वो फैसले का दिन आ गया, तो उस वक्त ना तुम्हारा इस्लाम लाना कुछ फायदा दे सकता है, ना ही मजीद मोहलत मिलेगी, ना तुम्हें संभलने का मौका मिलेगा। लिहाजा इसके लिए बेचैन होना छोड़ दो। अलबत्ता अगर अपने फायदे की बात सुन सकते हो तो सोच लो, यानी अभी से तुम ईमान ला सकते हो तो ला लो। यह अल्लाह ताला ने धमकी दी है इन लोगों को। ठीक है, आखिरी आयत, فَعَارِضْ عَنْهُمْ فَانْتَظِرْ إِنَّهُمْ مُنْتَظِرُونَ, यानी فَعَارِضْ फिर मुंह फेर लो तुम अनहुम उनसे, वَانْتَظِرْ और तुम इंतजार करो, इन्नहुम बेशक वो मुंतज़िरून इंतजार मुंतज़िर है, यानी वो भी इंतजार में है। यानी आप उनसे एराज कीजिए, आप उनसे मुंह मोड़ लीजिए या फिर मुंह फेर लीजिए, आप उनसे एराज कीजिए और इंतजार कीजिए, वो भी यकीनन इंतजार कर रहे हैं। यानी आप उनसे उलझना और बहस करना छोड़ दीजिए। अल्लाह ताला अब सल्लम को यहाँ पर हुक्म दे रहा है कि उन्हें उनके हाल पर छोड़ दीजिए, आप इस बात के मुंतजिर रहिए कि कब अल्लाह का वादा पूरा होता है, और वो इंशाल्लाह जरूर पूरा होगा। और वो लोग इस बात के इंतजार में है कि तुम और तुम्हारी ये छोटी और कमजोर सी जमात कब गर्दिश अय्याम का शिकार होती है। चलिए, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा सूरत सजदा उसकी सूरत सजदा कंप्लीट हो चुका है, उसकी तफसीर के साथ। अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमको इसे जिस तरह हमने याद किया है, जिस तरह आप लोगों ने इसको याद किया है, उसे बहुत अच्छी तरह याद रखने का, हमेशा के लिए याद रखने की हमें तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमारे इस नेक अमल के जरिए से हमारे गुनाह माफ करे, हमको यानी इस्लाम पर साबित कदम रखे, जब तक हम दुनिया में जिंदा रहे दीने इस्लाम पर जिंदा रहे, जब हमारा खात्मा हो दीने इमाम पर हो, दीने ईमान पर हो, और अल्लाह ताला हमारे दिलों में इखलास भर दे। आमीन या रब्बल आलमीन। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउ अल अलीम, व तुब अलैना इन्नका अंतत तवाब रहीम। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, व सलामुन अलल मुरसलीन, वलहमदु लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका, व अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंत, अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। وعليكم